Hello kids, today we learned birds name. So let's start. ये देखो बच्चों, ये है स्पैरो, SPARROW। स्पैरो, स्पैरो को हिंदी में गोरैया कहते हैं। गोरैया। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है क्रेन, CRANE। क्रेन, क्रेन को हिंदी में सारस कहते हैं। सारस। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है बेट, BAT, बेट। बेट को हिंदी में चमगादड़ कहते हैं। चमगादड़ पर उल्टी लगती है। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है वल्चर, VULTURE। वल्चर, वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। गिद्ध। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है किंगफिशर, KINGFISHER। किंगफिशर को हिंदी में राम चिड़ैया कहते हैं। राम चिड़िया। ये देखते चुतरी। देखो प्यारे बच्चों, ये है डक, DUCK, डक। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। ये देखो बतख पानी में तैरते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है पीजन, PIGEON। पीजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर दाना उठा रहे हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है सीगल, SEAGULL। सीगल, सीगल को हिंदी में समुद्री चील कहते हैं। समुद्री चील। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है पेंगुइन, PENGUIN। पेंगुइन को हिंदी में भी पेंगुइन ही कहते हैं। पेंगुइन। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है ओस्ट्रिच, OSTRICH। ओस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। शुतुरमुर्ग। ये देखो बच्चों, ये है हैन, HEN, हैन। हैन को हिंदी में मुर्गी कहते हैं। मुर्गी। देखो बच्चों, ये है आउल, OWL। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। ये देखो उल्लू आ रहा है। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है क्वेल, QUAIL। क्वेल को हिंदी में बटेर कहते हैं। बटेर। ये देखो बच्चों, ये है लैपिंग, LAPWING। लैपिंग, लैपिंग को हिंदी में तीतरी कहते हैं। तीतरी। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है स्वान, SWAN। स्वान, स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। हंस। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है बुलबुल, BULBUL। बुलबुल को हिंदी में भी बुलबुल ही कहते हैं। बुलबुल में मन पसंद। देखो प्यारे बच्चों, ये है फ्लेमिंगो, FLAMINGO। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। राजहंस। प्यारे बच्चों, ये है क्रो, CROW। क्रो, क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। चेहरा ताऊ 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 ताऊ। ये देखो प्यारे बच्चों, ये है पिकॉक, PEACOCK। पिकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो।